बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हम बात कर रहे थे इंटरमिटेंट मिसफायर ड्यू टू फ्यूल इंजेक्टर और इग्निशन कॉइल की, और ये इस लेक्चर का पार्ट 3 है। वी विल ट्राई कि हम इंशाल्लाह इसको इस पार्ट 3 में कंप्लीट कर देते हैं। और हमने मुख्तलिफ चीज़ों पे बात की, और हमने ये भी कहा था ऑटोमोटिव डायग्नोस्टिक सीरीज का एक लेक्चर है। सीक्वेंस को हमने देखा, मिसफायर को देखा, और ब्रॉडली 3 जो रीजंस होती हैं उनके ऊपर डिस्कशन हुई, और बहुत डिटेल में हमने बात की स्पार्क ना होने की वजह से जो मिसफायर होता है, और ये फ्यूल रेशो या फ्यूल डिलीवरी ना होने की वजह से जो मिसफायर होता है, और उसके ऊपर बहुत डिटेल में बात की। वाइड बैंड सेंसर और नैरो बैंड ऑक्सीजन सेंसर के बारे में बात की। ग्राफिकल एनालिसिस क्यों कर होते हैं, कैसे होंगे, उसके ऊपर बात की। और हमारा पार्ट ग्राफिकल एनालिसिस के बारे में रहता था। उससे पहले मैं चाह रहा हूँ कि आपको जस्ट एक पिक्टोरियल व्यू दे दिया जाए कि ये एक कंबशन चैम्बर है, और यहाँ पे फ्यूल इंजेक्टर आपको नजर आ रहा होगा, और ये इनटेक वेल्व है, एग्जॉस्ट वेल्व है, और इसके ऊपर स्पार्क प्लग है, और यहाँ पे आपको सिलेंडर के अंदर पिस्टन नजर आ रहा है। तो जब बर्निंग होती है, कम्बशन होती है, तो वहाँ से बर्न गैसेस जो है ना इधर से निकलते हुए एग्जॉस्ट में आती हैं, और एग्जॉस्ट में ये अपस्ट्रीम ऑक्सीजन सेंसर है, और ये डाउनस्ट्रीम ऑक्सीजन सेंसर है। इसको क्योंकि कैटालिटिक के बाद है तो इसको डाउन कहा जाता है, और कैटालिटिक से पहले वाले को अपस्ट्रीम कहा जाता है। और ये तकरीबन बहुत सारी गाड़ियों में सेम नैरो बैंड लगे होते हैं, और कुछ गाड़ियों में पहले वाला वाइड बैंड होता है जो ज़्यादा प्रिसाइज होता है, मेनली इस वजह से रखा जाता है। तो ये उसका पेट्रोल व्यू है। एक और पेट्रोल व्यू है, ये होंडा में पर्टिकुलरली अगर आप होंडा सिटी वगैरह में या सिविक में देखेंगे तो ये बिल्कुल ही फ्रंट पे जब आप बोनेट खोलते हैं इंजन का, तो ये फ्रंट पे बिल्कुल आपको इनटेक के साथ ही यहाँ पे ऑक्सीजन सेंसर लगे हुए नजर आता है। तो ये मुख्तलिफ कैटालिटिक कन्वर्टर हैं मुख्तलिफ गाड़ियों के। यहाँ पे ये यहाँ से एग्जॉस्ट इंजन से आ रही है, और ये पीछे की तरफ जा रही है, तो ये अपस्ट्रीम सेंसर है, कैटालिटिक कन्वर्टर है, और डाउनस्ट्रीम यहाँ पे इसी तरह से सेम उसी तरह की पिक्चर है एक और गाड़ी की। एक और गाड़ी है जिसमें वी शेप इंजन होता है, जिसमें हमने एक इंट्रोडक्शन टू इंजन जो लेक्चर्स हैं उनमें हमने बात की थी कि वी शेप जो इंजन होते हैं उसमें वी की एक लेग के ऊपर कुछ सिलेंडर इनलाइन होते हैं, और वी की दूसरी लेग पे, तो उन दोनों के एग्जॉस्ट डिफरेंट सेपरेटली अटैच होते हैं, और उनके कैटालिटिक कन्वर्टर भी अलग होते हैं, और उन सब के हर कैटालिटिक कन्वर्टर के साथ दो ऑक्सीजन सेंसर होते हैं। ये ऑक्सीजन सेंसर की एक फर्दर पिक्टोरियल व्यू है। हम स्ट्रेट अवे अब आते हैं बात करने के ऊपर ग्राफिकल एनालिसिस कैसे किए जाएंगे। जो पार्ट 2 था हमने उसमें बड़ी डिटेल से बात की थी। जो लैम्डा सेंसर होता है वो रेशो बेसिकली बता रहा होता है, और रेशो जब 1 होती है तो दैट इज डिजायर्ड। 1 से ऊपर उसका मतलब हमने कहा था 1 से ऊपर थोड़ी सी जाती है, 1 से नीचे जाती है, और हमने ये भी कहा था कि कंप्यूटर जस्ट टू इंश्योर कि ये सेंसर अपना ठीक काम कर रहे हैं, उनकी फीडबैक लेने के लिए जो वैल्यू होती है उसके अगेंस्ट फ्यूल डिलीवरी करता है, और फिर इस सेंसर का रेस्पॉन्स को चेक करता है। तो ये फ्लक्चुएट करती रहती है। जो लैम्डा सेंसर की वैल्यू है, जब आप ग्राफ देखेंगे यहाँ पे ग्रीन के अंदर, अब आप थोड़ा सा ये डिम है, यहाँ पे अगर आप देखेंगे ये 1 के सामने की लेन है, जिसके अंदर आप देखेंगे ये फ्लक्चुएट थोड़ा सा कर रहा है, बिल्कुल माइनर उसमें ये अप एंड डाउन। ये अप एंड डाउन इस वजह से हो रहा है कि जब स्टेट जा रहा होता है तो कंप्यूटर इसको थोड़ा सा फ्यूल कम करेगा, थोड़ा ज्यादा करेगा, सो दैट कि ये फ्लक्चुएट होता रहे, और वो इसकी फीडबैक जब सेंसर रीडिंग भेजेगा उसमें जब वो फ्लक्चुएशन कॉरेस्पॉन्डिंग होंगी तो वो कहेगा कि ओके सेंसर मेरा ठीक काम करे। अगर उसमें कोई प्रॉब्लम होगा तो वो कोड जनरेट करेगा अकॉर्डिंगली। तो ग्रीन लाइन इज वाइड बैंड को लैम्डा सेंसर भी कहते हैं, एयर फ्यूल रेशो सेंसर भी कहते हैं, और इसके अलावा इसको इक्विवेलेंस रेशो, इसका पैरामीटर का नाम भी कुछ स्कैनर में दिया होता है। तो ये सब एक ही चीज है, और उसमें वैल्यू आप देखेंगे उसी तरह से होगी। जो नैरो बैंड सेंसर या ऑक्सीजन सेंसर है उसकी आउटपुट मैंने कहा था वोल्टेजेस में आती है, और 0 से लेके 1 वोल्ट के दरमियान वो वैल्यू फ्लक्चुएट करती रहती है, और यहाँ पे और वो डाउनस्ट्रीम में होता है जनरली। तो ये जो ब्लू कलर में ये डाउनस्ट्रीम ऑक्सीजन सेंसर की आउटपुट है, ये गाड़ी के स्टार्ट होने की बाद की आउटपुट, फौरन बाद की है। अब ये उस वक्त की आउटपुट है डाउनस्ट्रीम की, पर्टिकुलरली जब उसने अपना हीट जो है ना कैटालिटिक कन्वर्टर ने प्रॉपर हीट पे नहीं हुआ, 400 टू 1600 डिग्री चार्ली पे नहीं हुआ, तो उसी की वजह से इसकी वैल्यूज में आप फ्लक्चुएशन देख रहे हैं। और इसको हम इसलिए एनालिसिस इस पार्ट का नहीं करते हैं, थोड़ा सा वेट करते हैं कि गाड़ी अपना प्रॉपर हीट ले जाए, तो उसके बाद इनकी वैल्यूज को इसके ग्राफिकल एनालिसिस किए जाए।
इस स्लाइड में अब आप देखें तो ये दो ग्राफ्स मैंने दिखाए हैं। ये बेसिकली ग्राफ उसी स्कैनर से लिए गए हैं जिसकी मैं बात कर रहा था। स्कैनर की दो पिट्स के लिए गए हैं, ऑक्सीजन सेंसर जो डाउनस्ट्रीम है और अपस्ट्रीम जो यहाँ पे इस गाड़ी में लैम्डा सेंसर है उसके वैल्यू है। ग्रीन वैल्यू एयर फ्यूल रेशियो या लैम्डा सेंसर की है, और ये अगर 1 से ज्यादा होगी तो इसका मतलब है गाड़ी रिच चल रही है, उसमें ऑक्सीजन कंटेंट का इशू आ रहा है। और गाड़ी ऑक्सीजन कंटेंट कम है और 1 से कम है तो इसका मतलब है गाड़ी लीन चल रही है और उसमें ऑक्सीजन कंटेंट ज्यादा है। लीन का मतलब ऑक्सीजन कंटेंट का ज्यादा होना, फ्यूल का कम होना, और रिच का मतलब ऑक्सीजन कंटेंट कम होना, फ्यूल का ज्यादा होना। बट मैंने पहले जैसे कहा कि ऑक्सीजन सेंसर फ्यूल को नहीं रजिस्टर करता, उसको सेंस नहीं कर सकता। वो सिर्फ और सिर्फ ऑक्सीजन कंटेंट की बेस के ऊपर कह रहा होता है कि गाड़ी रिच है या लीन है, और इसी उसकी जो लिमिटेशन है इसको हम जो है ना कैच कराएंगे और अपने एनालिसिस करेंगे। ब्लू में ऑक्सीजन सेंसर जैसे मैंने कहा था कि 0.45 की मीडियम जो मिड वोल्टेज वैल्यू रेंज है, वो मिड वैल्यू है, उसके इर्द गिर्द जो है ना लीन और रिच का पार्ट बनता है। तो ये ग्राफ कैटालिटिक कन्वर्टर अभी डिजायर्ड टेम्परेचर से नीचे है, 400 से 600 मैंने जिस तरह से कहा था शुरू का टाइम है। बट एक ग्रेजुअली गाड़ी जैसे जैसे हीटअप होती जाती है तो आपको इस वैल्यूज के अंदर फर्क नजर आते जाएंगे। ये ग्राफ आपको ये क्रीपिंग यानी कि उसी तरफ टेम्परेचर वो करीब करीब पहुंच रहा है तो आपको ग्राफ के अंदर यहाँ पे फर्क नजर आ रहा है। जो लैम्डा सेंसर है वो जल्दी टेम्परेचर पिक कर लेता है। कैटालिटिक कन्वर्टर बड़ा एलिमेंट है, उसको टाइम लगता है, तो ऑब्वियसली उसको टेम्परेचर पकड़ने में टाइम लगता है, तो इसी वजह से ये थोड़ा ज्यादा टाइम लेता है। तो नेक्स्ट पे तो अब हम इसको मिस फायर एनालिसिस करते हैं फ्यूल इंजेक्टर और इग्निशन कॉइल की इंटरमिटेंसी की वजह से। ये ग्राफ यहाँ पे ग्रीन में जैसे मैंने पहले भी एक्सप्लेन किया है, ये लैम्डा सेंसर की रीडिंग शो कर रहा है और ये 1 की लाइन है, और ब्लू वाली जो लाइन है ये डाउनस्ट्रीम सेंसर जो कि ऑक्सीजन सेंसर है इस गाड़ी में, उसकी रीडिंग शो कर रहा है। और ब्लू में अगर आप यहाँ पे आप देखें तो ये 0.45 की फिगर है और ये स्ट्रेट लाइन 0.45 की है। हमने कहा था कि 1 से अगर वैल्यू ऊपर जाएंगी तो ये लीन कंडीशन होगी, ऑक्सीजन कंटेंट ज्यादा वो पिक करेगा, और नीचे जाएगा 1 की लाइन से तो वो कहेगा ऑक्सीजन कंटेंट कम है, तो उसका मतलब है गाड़ी रिच है। और लाइकवाइज जो ये ब्लू वाली लाइन है उसके केस में थोड़ा उलट है कि 0.45 से जब ऊपर जाएगा तो वो कहेगा कि गाड़ी रिच है और ऑक्सीजन कंटेंट कम है, और अगर ब्लू लाइन 0.45 की वैल्यू से कम जाएगी तो वो कहेगा ऑक्सीजन कंटेंट ज्यादा हो गया है और गाड़ी लीन हो गई है। हमने किया ये है कि इसी एक ही इंस्टेंस के अंदर, इसी एक ही ग्राफ के अंदर जब गाड़ी स्टार्ट थी हमने रिकॉर्डिंग पे लगाया और एक लम्हे के लिए हमने इग्निशन कॉइल को ग्राउंड किया, उसको डिस्कार्ड किया और फिर उसको वापस प्लग इन कर दिया। और थोड़ी देर के बाद फिर हमने अब गाड़ी नॉर्मल यहाँ पे रन कर रही है, फिर हमने जो इंजेक्टर है उसका प्लग रिमूव किया, फ्यूल की डिलीवरी बंद हुई और फिर उसी वक्त उसी लम्हे दोबारा उसको लगा दिया और गाड़ी फिर दोबारा नॉर्मल ऑपरेट करने लगी। अब हम इसको एनालाइज करते हैं। अब जबकि इग्निशन कॉइल यहाँ पे डिस्कनेक्ट हुई है या ग्राउंड हुई है और उसने फायर स्पार्क प्लग ने फायर नहीं किया, तो ऑक्सीजन जो कंटेंट है सिलेंडर के अंदर और फ्यूल है वो एज इट इज बाहर एग्जॉस्ट में निकलेगा, और जो अपस्ट्रीम सेंसर है जो उसमें उसने देखना, उसने फ्यूल को नहीं देखना, उसने ऑक्सीजन की क्वांटिटी को देखना है। वो कहेगा ऑक्सीजन कंटेंट ज्यादा है, तो ऑक्सीजन कंटेंट ज्यादा का मतलब ये है कि वो कहेगा गाड़ी लीन चल रही है, वो वैल्यू को 1 से ऊपर कर रहा है। अब जब ये कंटेंट फ्यूल और ये ऑक्सीजन का ज्यादा कंटेंट कैटालिटिक कन्वर्टर में गया, वहां पे टेम्परेचर चूंकि 400 से 600 डिग्री चार्ली चल रहा था, तो फ्यूल वहां पे बर्निंग शुरू हो गई। जब वो बर्न हुआ फ्यूल वहां पे तो ऑक्सीजन कंटेंट वहां पे कंज्यूम हुआ है। जब कंज्यूम हो गया है तो जैसे ही कैटालिटिक कन्वर्टर से वो गैसेस बाहर निकलेंगी एग्जॉस्ट वाली, तो जो डाउन स्ट्रीम सेंसर है वो देखेगा ऑक्सीजन कंटेंट ये तो कम है कंटेंट। जब कम है तो उसको गाड़ी मिलेगी लीन, और वो क्या करे, सॉरी, उसको गाड़ी जब उसको कंटेंट कम मिलेगा तो, सॉरी मैं कह गया गाड़ी लीन मिलेगी, नहीं, कंटेंट जब कम हो गया तो गाड़ी रिच फ्यूल कहेगी कि फ्यूल रिच हुआ है, तो गाड़ी उसको रिच मिल रही है ऑक्सीजन कंटेंट कम होने की वजह से। क्यों कम हुआ है? कैटालिटिक कन्वर्टर के अंदर वो कंज्यूम हुई ऑक्सीजन, कंज्यूम हुई है, बर्निंग हुई है वहां पे, तो इसी वजह से आपको नैरो बैंड सेंसर आपको रिच शो कर रहा है।
अब ये जो चीज है, ये जो ग्राफ पैटर्न है, जब आप इसको एनालाइज करेंगे ग्राफ को और आपको इस तरह की कंडीशन मिलती है कि गाड़ी एक लम्हे के लिए रिच हुई है अपस्ट्रीम सेंसर में, जबकि अगले लम्हे आपको वो गाड़ी उसी उसी वक्त आपको जब वो गैसेस निकल के डाउनस्ट्रीम सेंसर में गई हैं तो वहां पे आपको लीन मिल रही है। तो इसका मतलब है कि बैकग्राउंड में क्या हुआ है, बैकग्राउंड में स्पार्क नहीं हुआ सिलेंडर के अंदर, आप यहां से एस्टेब्लिश कर सकते हैं। तो आपका जो इंटरमिटेंट मिसफायर था जो कि एक लम्हे के लिए हुआ और अभी वो नहीं हो रहा, आपने उसको रिकॉर्ड किया डाटा को, इन दो पैरामीटर्स को, और वहां से आपको ये केस मिला तो आपने आइडेंटिफाई कर लिया कि भाई मुझे अब आई नीड टू सी कि मेरे इग्निशन सर्किट के अंदर कोई इशू तो नहीं है, इंटरमिटेंसी तो नहीं है, कोई तार तो नहीं हिल रही किसी किस्म की, या कॉइल में कोई मसला तो नहीं आ गया, कोई लीड जो इग्निशन कॉइल सिस्टम की वो कहीं पे शॉर्ट तो नहीं कर रही है। तो आप उस तरफ को जाने की कोशिश करेंगे। अब हम आ जाते हैं दूसरे सिनेरियो के अंदर। दूसरे सिनेरियो में क्या हुआ कि आपने फ्यूल इंजेक्टर को अनप्लग कर दिया। जब आपने फ्यूल इंजेक्टर को अनप्लग कर दिया तो आपका फ्यूल वहां पे नहीं गया। जब आपका फ्यूल नहीं गया तो ऑक्सीजन कंटेंट उसको वहां पे ज्यादा मिला। जो अपस्ट्रीम सेंसर को जब ऑक्सीजन कंटेंट ज्यादा मिलता है तो ऑब्वियसली उसने कहना है कि ये लीन है, तो उसने वैल्यू वहां पे 1 से बढ़ा दी। तो 1 से यहाँ पे ग्रीन की वैल्यू बढ़ गई। अब जैसे ही यही कंटेंट चला गया उसके अंदर कैटालिटिक कन्वर्टर के अंदर, तो कैटालिटिक कन्वर्टर टेम्परेचर था, वहां पे फ्यूल कोई नहीं है, कोई बर्निंग नहीं हुई, और बल्कि उसने जो ऑक्सीजन वो प्रोड्यूस करते हैं रिएक्शन हाई टेम्परेचर के उसके अंदर, तो उसमें फिर फर्दर काइंड ऑफ ऑक्सीजन ऐड हो गई। तो जो आपका डाउनस्ट्रीम सेंसर था उसने देखा कि भाई ऑक्सीजन तो अभी बहुत ज्यादा आ गई है। जब ऑक्सीजन बहुत ज्यादा आ गई है तो इसका मतलब है क्या कंडीशन है गाड़ी की, वो क्या कंडीशन कंप्यूटर को बताएगा कि गाड़ी बहुत ज्यादा लीन आ रही है, और वो क्या करेगा 0.45 की जो वोल्टेज वैल्यू उससे काफी नीचे ले आएगा, जो कि शो करेगी कि गाड़ी लीन चल रही है। अगर आप इसको देखें तो अगर आपको ग्राफ के एनालिसिस के दौरान इस तरह का सिनेरियो मिलता है, जो ग्राफ आपने रिकॉर्ड किया है जब इंटरमिटेंसी हुई फ्यूल इंजेक्टर की, तो आपको बिल्कुल क्लैरिटी के साथ ये चीज असर्टन हो जाएगी, मालूम हो जाएगी कि ये जो मिसफायर इंटरमिटेंट हो रहा है किसी किसी वक्त हो रहा है, वो बेसिकली किस वजह से हो रहा है, फ्यूल की डिलीवरी की वजह से। अब वो फ्यूल की डिलीवरी जो इंटरमिटेंट है वो हो सकता है इंजेक्टर की सर्किट की वजह से हो, या पीछे जो आपका फ्यूल पंप है उसकी वजह से भी हो सकती है, या कहीं पे फ्यूल लीकेज की वजह से भी हो सकती है। व्हाटसोएवर इज द केस, बट आपको ये अंदाजा हो जाएगा, यहाँ से क्लियरली अंदाजा हो जाएगा इस केस से कि मैंने फ्यूल सिस्टम की तरफ जाना है। और इस केस से आपको क्या अंदाजा हो रहा है, इस ग्राफ के एनालिसिस के इससे आपको ये अंदाजा हो रहा है कि आपने इग्निशन सिस्टम की तरफ जाना है। तो ये एनालिसिस की बहुत बड़ी हेल्प है कि आपने कोई गाड़ी नहीं ओपन की, किसी किस्म की मेंटेनेंस नहीं की, सिर्फ आपने काम ये किया है कि स्कैनर अटैच किया है, गाड़ी को टेस्ट रन पे ले गए हैं, गाड़ी ने मिसफायर किया है, आपने गाड़ी रोकी है, और उस रिकॉर्डेड डाटा को बैठ के 15 से 20 मिनट लगा के उसको एनालाइज किया है। और एनालाइज करने के बाद आप पहुंच जाते हैं इस इशू की तरफ कि ये इशू इंटरमिटेंट का किस वजह से हुआ। अदरवाइज इंटरमिटेंट को सर्च करना, उसको उस पर काम करना बहुत मुश्किल काम है, और उसको जब तक वो मसला नहीं आता, इल्ला माशाल्लाह ये है कि आप स्ट्रगल करते रहते हैं, मुख्तलिफ चीजें खोलते रहते हैं, और आपको कहीं पे कोई वॉइस मिल जाए तो आप अंदाजा लगा लेते हैं कि जी इसी की वजह से होगा। बट वो एक एक बेसिकली असेसमेंट होती है, उसमें प्रोबेबिलिटी होती है कि यही वजह होगी। बट डाटा एनालिसिस की वजह से आप बिल्कुल पिन पॉइंट करके बता सकते हैं कि जी ये रीजंस हैं और इस रीजन का ये प्रूफ है, और आप वहां पे उसको रेक्टिफाई करके अपनी गाड़ी को ठीक कर सकते हैं। That is all for this lecture. I thank you all. Assalamu alaikum.